नमस्कार, मैं विवेक कुमार पांडे श्री श्याम नारायण पांडे जी का महाकाव्य हल्दी घाटी का प्रथम सर्ग का पाठन करने जा रहा हूं। बंडोली है यही यहीं पर है समाधि सेनापति की, महातीर्थ की यही वेदिका, यही अमर रेखा स्मृत की। एक बार आलोकित करहा यही हुआ था सूर्य अस्त, चला यहीं से तिमिर हो गया अंधकार में जग समस्त। आज यही सिद्ध पीठ पर फूल चढ़ाने आया हूं, आज यही पावन समाधि पर दीप जलाने आया हूं। आज इसी छतरी के भीतर सुख दुख गाने आया हूं, सेनानी को चीर समाधि से आज जगाने आया हूं। सुनता हूं वह जगा हुआ था जौहर के बलिदानों से, सुनता हूं वह जगा हुआ था बहनों के अपमानों से, सुनता हूं स्त्री की अंगड़ाई अरि के अत्याचारों से, सुनता हूं वह गरज उठा था कड़ियों की झनकारों से। सजी हुई है मेरी सेना पर सेनापति सोता है, उसे जगाऊंगा विलंब अब महासमर में होता है। आज उसी के चरितामृत में व्यथा कहूंगा दीनों की, आज यहीं पर रुदन गीत में गाऊंगा बलहीनों की। आज उसी की अमर वीरता व्यक्त करूंगा गानों में, आज उसी के रण कौशल की कथा कहूंगा कानों में। पाठक तुम भी सुनो कहानी आंखों में पानी भरकर, पाठक तुम भी सुनो कहानी आंखों में पानी भरकर। होती है आरंभ कथा अब बोलो मंगल कर शंकर। बिहस रही थी प्रकृति हटाकर मुख से अपना घूंघटपट, बालक रवि को ले गोदी में धीरे से बदली करवट। परियों सी उतरी रवि किरणों घुली मिली रज कन कन से, खिलने लगे कमल दिन करके स्वर्णिम करके चुंबन से। मलया नील के मृदु झोंकों से उठी लहरिया सरसर में, रवि की मृदुल सुनहरी किरणें लगी खेलने निर्झर में। फूलों की सांसों को लेकर लहर उठा मारुत वन वन, कुसुम पंखुरियों के आंगन में थिरक थिरक अलिके नर्तन। देखी रवि के रूप रसीनिज ओसों के लघु दर्पण में, रजत रश्मियां फैल गई गिरी अरावली के कण कण में। इसी समय मेवाड़ देश की कटारिया खन खना उठी, नागिन सी डस देने वाली तलवारें झंझना उठी। धारण करके सरिया बाना हाथों में ले भाले, वीर महाराणा से ले लिख उठे बोले भोले भाले। विजयादशमी का वासर था उत्सव के बाजे बाजे, चले वीर आखेट खेलने उझल पड़े ताजे ताजे। राणा भी आलेट लिखेलने सख्त सिंह के साथ चला, पीछे चारण वंश पुरोहित भाला उसके हाथ चला। भुजा फड़कने लगी वीर की असकुन जतला वाली, गिरी तुरंत तलवार हाथ से पावक बरसाने वाली। बतलाता था यही अमंगल बंधु बंधु का रण होना, यही भयावह रण ब्राह्मण की हत्या का कारण होना। असकुन की परवाह न की वह आज न रुकने वाला था, अहो हमारी स्वतंत्रता का झंडा झुकने वाला था। घोर विपिन में पहुंच गए कातरता के बंधन तोड़े, हिंसक जीवों के पीछे अपने अपने घोड़े छोड़े। भीषण वार हुए जीवों पर तरह तरह के शोर हुए, मारो ललकारों के रव जंगल में चारों ओर हुए। चीता वह बाघ वह शेर वह शोर हुआ आखेट करो, छेको छेको हृदय रक्त ले निज बरछे को भेंट करो। लगा निशाना ठीक हृदय में रक्त पगा जाता है वह, चीते को जीते जी पकड़ो रीछ भगा जाता है वह। उड़े पखेरु भाग गए मृग भय से ससक सियार भगे, क्षण भर थमकर भगे मत्त गज हरिण हार के भार भगे। नरम हृदय कोमल मृग छावने डौंक रहे थे इधर इधर, एक प्रलय का रूप खड़ा था मेवाड़ी दल गया जिधर। किसी कंदरा से निकला है झाड़ी में फंस गया कहीं, दौड़ रहा था दल दल में धंस गया कहीं। लचकीली तलवार कहीं पर उलझ उलझ मुड़ जाती थी, टाप गिरी कठिन शिक्षा पर चिनगारी उड़ जाती थी। है के दिन दिन हुंकारों से भीषण धनु टंकारों से, कोलाहल मच गया भयंकर मेवाड़ी ललकारों से। एक केसरी सोता था बनके
गिरी गह्वर के अंदर रों की दुर्गंध हवा से फैल रही थी इधर उधर। सिर के केसर हिल उठते जब हवा झुरकती थी झुरझुर। फैली थी टांगे अवनी पर नासा बजती थी घुरघुर। निश्वासों के साथ लार थी गलफर से चूती तरतर। खून सने तीखे दांतों से मौत कांपती थी थरथर। अंधकार की चादर ओढ़े निर्भय सोता था नाहर। मेवाड़ी जन मृगया से कोलाहल होता था बाहर। कल कल से जग गया केसरी अलसाई आंखें खोली। झुझलाया कुछ गुर्राया जब सुनी शिकारी की बोली। पर गुर्राता पुनः सो गया नाहर वह आजादी से। तनिक न की परवाह किसी की रंचक डरा नवादी से। पर कोलाहल किलकारों की किलकारे उसके कानों में पड़ती थी ललकारों पर ललकारे। सो न सका उठ गया क्रोध से अंगड़ा कर तन झाड़ दिया। हिलस गया गिरी गह्वर जब नीचे मुख का कर चिघाड़ दिया। सीला सीला फट उठी हिले तरु टूटे व्योम वितान गिरे। सिंहनाद सुनकर भय से जन चित्तपट उत्तान गिरे। धीरे धीरे चला केसरी आंखों में अंगार लिए। लगे घूरने राजपूत भाला बरछी तलवार लिए। वीर केसरी रुका नहीं उन क्षत्रिय राजकुमारों से। डरा न उनकी बिजली सी गिरने वाली तलवारों से। छका दिया कितने जन को कितनों को लड़ना सिखा दिया। हमने भी अपनी माता का दूध पिया है दिखा दिया। चेत करो तुम राजपूत हो राजपूत अब ठीक बनो। मौन मौन कह दिया सभी से हम सा तुम निर्भीक बनो। हम भी सिंह तुम भी सिंह हो पाला भी है आन पड़ा। आओ हम तुम आज देख ले हम दोनों में कौन बड़ा। लोगों ने बंद शिकार किया सख्त सिंह ने हिम्मत कर बरछे से उस पर वार किया। आह न की बिगड़ी न बात चेअड़ी के भीषण वाहन की। कठिन तड़िप सा तड़प उठा कुछ भाले की परवाह न की। काल सदृश राणा प्रताप झट तीखा सूल निराला ले। बढ़ा सिंह की ओर झपट कर अपना भीषण भाला ले। ठहरो ठहरो कहा सिंह को लक्ष्य बनाकर ललकारा। सख्त सिंह तुम हटो सिंह को मैंने अब मारा मारा। राजपूत अपमान न सहते परंपरा की बान यही। हटो कहा राणा ने पर उसकी छाती उत्तान रही। आगे बढ़कर कहा लक्ष्य को मार नहीं सकते हो तुम। बोल उठा राणा प्रताप ललकार नहीं सकते हो तुम। सख्त सिंह ने कहा बने हो सूल चलाने वाले तुम। परे नहीं हो सख्त सिंह सम किसी वीर के पाले तुम। क्यों कहते हो हटो हटो हूं वीर नहीं रणधीर नहीं। क्या सीखा है कहीं चलाना भाला बरछी तीर नहीं। बोले राणा क्या बकते हो मैंने तो कुछ कहा नहीं। सख्त सिंह बखरे का यह आखेट तुम्हारा रहा नहीं। राजपूत कुल के कलंक धिक्कार तुम्हारी वाणी पर। बिना हेतु के झगड़ पड़े जो बज गिरे उस प्राणी पर। राणा का सत्कार यही क्या बंधु हृदय का प्यार यही। क्या भाई के साथ तुम्हारा है उत्तम व्यवहार यही। अब तक का अपराध क्षमा आगे को काल निकाला यह। तेरा काम तमाम करेगा मेरा भीषण भाला यह। बात काट कर राणा की यह सख्त सिंह फिर बोल उठा मेवाड़ देश इस बार हलाहल घोल उठा। धार देखने को जिसने तलवार चला दी उंगली पर। धार देखने को जिसने तलवार चला दी उंगली पर। उस अवसर पर सख्त सिंह वह खेल गया अपने जी पर। बार बार कहते हो तुम क्या अहंकार है भाले का। ध्यान नहीं है क्या कुछ भी मुझ भीषण रण मत वाले का। राजपूत हूं मुझे चाहिए ऐसी कभी सलाह नहीं। तुष्ट रहो या रुष्ट रहो मुझकी इसकी परवाह नहीं। रुक सकता है ऐ प्रताप मेरे उर का उद्गार नहीं। बिना युद्ध के अब कदापि है किसी तरह उद्धार नहीं। मुख सम्मुख ठहरा हूं मैं रणसागर में लहरा हूं मैं। हो न युद्ध इस नम्र विनय पर आज बना बहरा हूं मैं। विष बखेर कर बैर किया राणा से ही क्या लाखों से। लगी बरसने चिनगारी राणा की लोहित आंखों से। क्रोध बढ़ा आदेश बढ़ा अब वार न रुकने वाला है। कहीं नहीं पर यही हमारा मस्तक झुकने वाला है। तनकर राणा सख्त सिंह से बोला ठहरो ठहरो तुम ऐ मेरे भीषण भाला। भाई पर लहरो लहरो तुम। पीने का है यही समय अच्छा
भर सोड़ित पी लो तुम, बढ़ो बढ़ो अब वक्षस्थल में, घुसकर विजय अभी लो तुम। सख्त सिंह आखेट तुम्हारा करने को तैयार हुआ, लो कर में करवाल बचो अब मेरा तुम पर वार हुआ। खड़े रहो भाले ने तन को लून किया अब लून किया, खेद महाप्राणा प्रताप ने आज तुम्हारा खून किया। देख भभकती आग क्रोध की, सख्त सिंह भी क्रुद्ध हुआ, हाँ कलंक की वेदी पर फिर उन दोनों का युद्ध हुआ। कूद पड़े वे अहंकार से भीषण रण की ज्वाला में, रणचंडी भी उठी रक्त पीने को भरकर प्याला में। होने लगे वार हरके से एक लिंग प्रतिकूल हुए, मौत बुलाने वाले उनके तीक्ष्ण अग्रसर सूल हुए। क्षण क्षण लगे पैतरा देने, बिगड़ गया रुख भालों का, रक्षक कौन बनेगा अब इन दोनों रणमत वालों का। दोनों का यह हाल देख वन देवी थी उर्फाड़ रही, भाई भाई के विरोध से कांप उठी मेवाड़ मही। लोग दूर से देख रहे थे भय से उनके वारों को, किंतु रोकने की न पड़ी हिम्मत उन राजकुमारों को। दोनों की आंखों पर पर्दे पड़े मुंह के काले थे, राजवंश के अभी अभी दो दीपक बुझने वाले थे। तब तक नारायण ने देखा लड़ते भाई भाई को, रुको रुको कहता दौड़ा कुछ सोचो मान बड़ाई को। कहा डपट कर रुक जाओ यह सीसोदिया कुल धर्म नहीं, भाई से भाई कारण यह कर्म वीर का कर्म नहीं। राजपूत कुल के कलंक अब लज्जा से तुम झुक जाओ, सख्त सिंह तुम रुको रुको राणा प्रताप तुम रुक जाओ। चतुर पुरोहित की बातों की दोनों ने परवाह न की, अहो पुरोहित ने भी निज प्राणों की रंचक चाह न की। उठा लिया विकराल छुरा सीने में मारा ब्राह्मण ने, उन दोनों के बीच बहा दी सोड़ित धारा ब्राह्मण ने। वन का तन रंग दिया रुधिर से, दिखा दिया है त्याग यही, निज स्वामी के प्राणों की रक्षा का है यही अनुराग यही। ब्राह्मण था वह ब्राह्मण था, हित राजवंश का सदा किया, निज स्वामी का नमक हृदय का रक्त बहाकर अदा किया। जीवन चपला चमक दमक कर अंतरिक्ष में लीन हुई, अहो पुरोहित की अनंत में जाकर ज्योति विलीन हुई। सुन ब्राह्मण की हत्या उत्साह सभी ने मंद किया, हाहाकार मचा सबने आखेट खेलना बंद किया। खून हो गया का जंगल में शोर हुआ, धन्य धन्य है धन्य पुरोहित यह रव चारों ओर हुआ। युगल बंधु के दृग अपने को लज्जा पट से ढांप उठे, रक्त देखकर ब्राह्मण का सहसा वो दोनों कांप उठे। धर्म भीर राणा का तन तो भय से कंपित और हुआ, लगा सोचने अहो कलंकित वीर देश चित्त और हुआ। बोल उठा राणा प्रताप में वाड़ देश को छोड़ो तुम, सख्त सिंह तुम हटो हटो मुझसे नाता तोड़ो तुम। सिसोदिया कुल के कलंक हाँ जन्म तुम्हारा व्यर्थ हुआ, हाय तुम्हारे ही कारण यह पातक महा अनर्थ हुआ। सुनते ही यह मौन हो गया, घूंट घूंट विषपान किया, आज्ञा मानी यही सोचता दिल्ली को प्रस्थान किया। हाय निकाला गया आज दिन मेरा बुरा जमाना है, भूख लगी है प्यास लगी है पानी का नहीं ठिकाना है। भूख लगी है प्यास लगी है पानी का नहीं ठिकाना है। मैं सपूत हूँ राजपूत मुझको ही जरा यकीन नहीं, एक जगह सुख से बैठूं 2 अंगुल मुझे जमीन नहीं। अकबर से मिल जाने पर हाँ रजपूती की शान कहाँ, जन्म भूमि पर रह जाएंगे हाँ अब नाम निशान कहाँ। यह भी मन में सोच रहा था इसका बदला लूंगा मैं, क्रोध हुतासन की आहुति मेवाड़ देश की दूंगा मैं। सिसोदिया में जन्म लिया यद्यपि यह है कर्तव्य नहीं, पर प्रताप अपराध कहीं क्षंतव्य नहीं क्षंतव्य नहीं। सख्त सिंह पहुंचा अकबर भी आकर मिला कलेजे से, लगा छेदने राणा का और कूटनीति के तेजे से। युगल बंधु रण देख क्रोध से लाल हो गया था सूरज, मानो उसे मनाने को अंबर पर चढ़ती थी भूरज। किया सुनहला काम प्रकृति ने मकड़ी के मृद तारों में, छलक रही थी अंतिम किरणें राजपूत तलवारों पर। धीरे धीरे रंग जमा तक का सूरज की लाली पर, कौओं की बैठी पंचायत तरू की डाली डाली पर। चूम लिया ससीने झुककर कोई के कोमल गालों को, देने लगा रजत हंस हंसकर सागर सरिता नालों को। हिंस्र जंतु निकले गह्वर से घोर लिया गिरी झीलों को,
इधर मलिन महलों में आया, लाश सौंप कर भीरों को। वंश पुरोहित का प्रताप ने दाह कर्म करवा डाला, देकर धन ब्राह्मण कुल के खाली घर को भरवा डाला। जहां लाश थी ब्राह्मण की, जहां लाश थी ब्राह्मण की, जिस जगह त्याग दिखलाया था, चबूतरा बन गया जहां प्राणों का पुष्प चढ़ाया था। गया बंध पर गया न गौरव, गया बंध पर गया न गौरव, अपनी कुल परिपाटी का पर विरोध भी कारण है, भीषण रण हल्दी घाटी का। मेवाड़ तुम्हारी आगे, मेवाड़ तुम्हारी आगे, अब हाँ कैसी गति होगी, हाँ अब तेरी उन्नति में क्या पग पग पर यह यति होगी।